राज भाई क्या करते हो? सब्जी की दुकान लगाती देखात ना का सब्जी की दुकान लगाते हमारे दो की ईंटा लगावत है। जब मालूम है भोफड़ी क्या करे पूछा था बा। अच्छा चला कुल बात छोड़ा, चला घूमी है यार। हम ना तारे साथे ना जब घूमे जहाँ जाला तहाँ मार के ले ले। चल यार बहुत ना तारे साथे ना जा। चल यार है ना ही तारे साथे ना जा। चल यार पैसा हम कुल खर्चा कराओ। अच्छा चला ठीक है तब हेलमेट वाला लेकिन गड़िया लेके आई बा तू ही। नहीं यार गाड़ी अपन ले लिया यार। ना ही हमार दादा जानिए तो हम पटक के मरी। नहीं यार गाड़िया हमारे घर आना आना इसलिए ले लो। हमार दादा जानिए हम कच्चा बात जब जान गई तब ना। अच्छा चला ठीक है पौवा दे दे नसम तल्ली हो जाएंगे। ठीक चला अच्छा हां ठीक है बेटा आपने वापस कर दिया हम जाती घूमने ठीक ठीक है और ललुआ के साथ बढ़ के घूमे ना आज बड़ी मार मारब तू ठीक है ठीक चलाओ गाड़िया लेके भी मरता पैदल चली गईला। ठीक हम लेके आती लेकिन हेलमेट ले लिया। हां तो गाड़िया लेके आवा आवत ही अब हन तक सारा हाल ना कहाँ रह गया है खुदा घाम लगत है। राज भाई ये ला हेलमेट। ई का भाई हेलमेट है भगोना। अरे यार हमार पापा ये पैर के अकबरपुर चल जावत रहने अक्को दान पुलिस चू ना करत रहा। तार पापा चली जाता ना भगोना वगोना पहिए। अरे लगाओ मर दो क्या अरे मर्दवा जा रखे हो पहले तो भगोना वगोना ना लगा जा रखे बा यार जा जल्दी रखे बा मर्दवा लेट करत बा घाम लगत है। चला राज भाई चलो बैठे उधर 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 कहाँ भेला? लाइसेंस ना है। अरे यार यहाँ यूपी बिहार वाले बगैर लाइसेंस का कट्टा चलाओ तू गाड़ी डरात है हमारे दवा चला भाई ना। चला बैठा अच्छा अगर पुलिस पकड़ी तो बताओ। चला भाई यार रुका हम नहीं रुका हम बस क्या बात थी साहब प्रणाम का बाल था नहीं साहब कुछ ना साहब तब तो गाड़ी लेके आ। साहब बहुत गरीब है छोड़ दे साहब तब तो पक्का लेके आ। नहीं साहब गरीब नहीं साहब छोड़ दे साहब छोड़ दे छोड़ पहले साहब छोड़ा तब छोड़ा पहले साहब छोड़ा तब जो छोड़ा भाग भाग जान साहब ठीक साहब जाते का भेल? छोड़ दे हाँ छोड़ दे छोड़िया ना हाँ छोड़िया ना हाँ तू जा का कहा था कुछ ना हड़कावत आने लेकिन छोड़िया अपने औकात में रहा जमला चच्चा विधायक है विधायक अंत का हमारे बुथ में हमारे कहाँ ना मुर्गा ऐसा कैसे मुर्गा बा अब एक का खून मिला जाम लिया का बैल सार बहन तक आवत काहे ना है। अरे साहब गलती हो गई साहब ही गधा है कि आप ना जाने में बात एक संतोष होई गल लिए लेकिन ती आग मूड गरम का डाले नहीं साहब छोड़ दे अरे साहब छोड़ दे अरे साहब छोड़ दे साहब गाड़ी लाके धर लगा साहब हमारे बाप जानेंगे हम कच्चा खा जाएंगे बाप चाहे कच्चे खा चाहे जवन करे हमसे ना मतलब हो। साहब छोड़ दे अरे गाड़ी धर लग साहब कुछ ले दे छोड़ दे का दे बिला पैसा मांग साहब कुछ ले दे छोड़ दे ला ला दे ना 1000 दे 1000 1000 हां दे 1000 500 दिए बकर 500 साहब 100 साहब 200 साहब 300 साहब 400 साहब 500 अरे एक्का दान ना कुल दे पौले अरे साहब दहली तो आप कैसे दे तो एक्का दान कुल ना दे का गिन गिन के देथा ना चाहे अरे साहब गलती जो निकल 500 पिछली थैली हम बात साहब निकाल निकाल ना है साहब ना है निकाल साहब निकाल हमारे पट दे निकाल पाम फोड़ दे निकाल ले साहब बस जो निकला जा जो चलाओ चल। अब आ सर जन्ने कुछ हुआ ना रहा इतने कुल काम करवा देला हो है सर होई काय मतलब वो जब वो हाथ गोड़ जोड़ने मान जाता है तब तो कौन जरूरी रहा तो मैं याद जाएगा गलती हो गई भैया भाई उधर 500 काम बनत रहा तब कौन जरूरी रहा बताइए कहू कितना 500 है गलती हो गई भैया
उतर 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 अब फिर क्या मार डाला? मार मार का भाई का भेलो लाते गाड़ी हम चलाई नहीं तोहरे गाड़ी का मडल लगा जा गिरा हम देबा। चलाई नहीं नहीं तू गिरा देबा ना गिरा यार दे हम चलाई ले अगर गिरौलत जान दे अपनी नहीं यार ना गिरा चला लेके उधर गिरौलत लेकिन प्रेमचंद भाई बहुत डर लगा अरे बता तू डरा थे घूम फिरी जौन अभिषेक बच्चन के जौन गड़िया चलावत रहने ना उन्ने हम ही सिखौले यार अच्छा तुम ही रहला का और का चला बच जाओ अरे यार गियर में है कहाँ चला इना तो काफी बतावत चाहिए गियर में है ना गड़िया पक्का सीट बेल्ट माना और कसम अरे ये सारा जल्दी यार उठाओ जल्दी यार अरे सारे अब तो मार पापा अरे यार गिरा डाले रे भैया पापा यहाँ पैर टूट गया यार पापा तो मरिया यार या चाहिए ना दे ताली चलाओ गिरा डाला अब तो हमार बाप अम्मा कच्चा खाई अरे बाप का बच्चे कच्चे खा डरी हैं रुका उठाओ थे यार डा सारे गिरा डाले अब खाओ रे भैया सारे नहीं कही सो कुल पोट ढले भोसड़ी के बमार बात हमें कहा अरे सारे गड़िया गचिया टटौरा डले देख सारे देख काव का डले आई कुल देख सारे बम्परों पर तेल का डले देख सारे जा सारे बीमार बाप हमें कहा बे तो कहाँ टेंशन ले ले तो गिना दे ताली दो बड़ी के अरे राज भाई टेंशन ना ला चला के सारे बनवा जी तौर पापा जान ही ना पाई हैं कैसे ना जान पाई अब तो हम मरिया बड़ी मार चला चौहान की यहाँ बनवा जी अब्बा मर तो डेकोरेट एकदम कह दी है कि घरे मरवा दे और का आराम करो लगे तना धो के आना चल तो हार कुल उठिया हमसे उसने ना मतलब लेकिन हमारे गाड़ी की तरह ना जमा जाना काम ए मिस्त्री यहाँ आई जगह सार गाड़िया हमार गिरा डले है आज कुल लगा दे जल्दी लगे आज बना दा खड़ा कराया अरे नहीं तो बिलाल तेरी मर ले हवा क्या भैया देखा का भैया है सब फूट फाड़ गया भाई दुआ बदन 5000 के शीशा लगी 5000 गया लगा दे ये पैसा दे लाख पैसा दे पैसा ना दे कितनी ओ यार कैसे तू 5000 बता दे यार 100 रुपए शीशा लग जा अरे वीआईपी शीशा है नहीं तू सस्ता वाला लगाओ वीआईपी शीशा ना चाहिए चेहरा खरीद के चली तब जा भैया नाम भैया लगा दे चला लगा दे यार कितनियां बेच दी लेकिन लगा दे मार हमार दादा हमार कितनियां भैया कितना भैया पैसा 5000 रुपया ले 5000 भैया अरे भैया कुछ कम कहना तनको कम ना होई अरे भैया बहुत मेहनत कैली जान भैया कहला हिस्सा ना ई कुल काम ना बहुत मेहनत कैली अच्छा भैया 5000 रुपया पाँच सौ भैया भैया कहाँ जा रहा आज ना बनल गाड़ी शीशा मतलब बार बार झाड़े लगे हला चल आप 2000 ले जा 5000 से कम ना मल्ले हवा हमारे जेब से दस ना सारे बात सारे ना ना भाई सरो सिर्फ मुझे गरबा बचन जाना कि नन किटनियों में चाड़ है बात अब सरो गाड़ी में छुए ना दे अरे हमारा पैर टूट गया होगा
गजिया ले लगा और रात तो हमार बाप घरे रखा हमार कौन हालत कर बाप के एक शीशी हम तो बाप के पिया दे एक शीशी, ठीक है? कराऊ सब उन्होंने कह दे गोली ना भाई यार बहुत तेज भूख लगल यार, कुछ खिला देता है। ये सारे बहनी गाड़ी ओड़ी मान ले 5000 दई के बती और कुछ किया दी। अरे यार गाड़ी जौन हो ना हो जाला, गाड़ी छोड़ा मर दे। चल सारे अच्छा कुछ खिलाई हमरा हो लगल तब भूख खा दी ना सर खिएबो ना कर चला आ खा चल क्या वाला क्या भाई? ए लालू लालू भाई एक दूध कुर्सी लाता घर पे बैल 10 ज्यादा ले सर खा लिए पूरा और कुकुरा आ जाए ले सर हां चला बाहर चला कुकुर छोड़ो है। हां चल तब का कुकुरे है यार। हां सर बात चल वही सर खड़ा होके खाया मेरे गाड़ी चल ना करा। अरे सब बड़ा का गाड़ी वाला ना हो गया। हां भैया ये का बात है भाई फोटो खिंचावे दे। दे सारी खाए ना दे क्या बोलो? अरे यार इतना मस्त लोकेशन लगा है। अरे सही कहा था। हाँ गाड़ी करा, गाड़ी खड़ी कर, गाड़ी खड़ा करा। तो यहाँ का फोटो ले जाइए, फोटो खींचे। सर अब यहाँ हमारे गाड़ी का हमारा पूरा धज्जिया उड़ा दे रहा। अरे यार इतना अच्छा लोकेशन है, जो है फर्स्ट क्लास देखा था पूरा, बहुत मजा आ सर रहा नहीं का जवन क्या तवन करा के कहला ये अरे भंगार गाड़ी अपने पास कहते बेच दे अरे भंगार सर गाड़ी नाम था केजीएफ के देखले कि ना तू रॉकी भाई जो ले लानो वो गाड़िया सारे एक लात मारे सारे टूट हां सर मारा ना सर। अच्छा अपन मोबाइल दे है, तुम्हारे मोबाइल मस्त ना सारी मापन मोबाइल ना दे नहीं यार, तुम्हारे मोबाइल नहीं ले ना लेना तरवा दे दे नहीं, मोबाइल नहीं ले लाना ले। अच्छा सारी देख सारी आराम सारे देख ले तनके कर दज्जिया। अरे यार सैमसंग गुरु फोन ले ले एकदम मस्त, एकदम हाई क्वालिटी का आई यार। चल खींच आवा यहाँ पे चढ़ा पहले। हां तेरा तगड़ा कहां सीनिया देख दी। हां क्यों रे दौड़ा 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 दौड़ा। अरे पकड़ा, अरे गड़िया काली पकड़ा के। अरे सारे हम काले राली तो गड़िया पकड़ा भाग गल देखा सारे के चलिए मैं ही पकड़ी था चबियो लगे गल का। अरे सार अब तो गई गलिया सार अम्मद भंगार बना डाले रे। अड़िया सारे गाज के पास बड़ी मार चबियो लेके चलिए सारी तो हमार गड़ियो लगे मोबाइलियो ई सार हम कटियो करम में ना छोड़ल है मैया। अरे यार भाई का भेले पौले ना का नाम मिलल यार। लगा सार आर्मी की तैयारी कर रहा हमार कितनी तक बचवा देला। बहुत तेज भागत है यार। तरह भागत अलग जैसे लगा तो पकड़म पकड़ाई खेलत आला नहीं यार, वो पूरा लगातार आर्मी की तैयारी करता, बहुत तेज भागल यार। तरह उ देखलिए तेज तन जो भागत और चबिया के काले तो खिले। अरे यार चबिया हमरे लगा रहल हैं चबिया हमरे लगा रहल तो कौन जरूरत रहल हमरे जबिया में धइले के चबिया तई निकाल के रख ले हम रख लिए बक यार। अपने निकाल के चबियो रख ले मोबाइलियो गइल गड़ियो गइल कुलोर से गइली। चला जवन है अब चला अब ढंगरावत चला डंगरावत कहाँ है, चबिया हमारे पास है ना। चला था बाबा उठा मोबाइलियो गइल कुल चीज आ गइल चला लगा चाबी। हम चलाए नहीं तू तो एकदम ना दे नहीं, हम चलाए ना ना एकदम ना दूरे भागा। यार तोहर गाड़ी एक दिन खुदा दे में टूट टाट जाई। सर हमारे दादा जानेंगे तू बता दे दादा तोहर एक सीसी दे दे ना राजा बन जाएंगे। तो हम अपने दादा चढ़ा दे सर मरने तार कपार पर फाड़ गया। चला भाई चल
कैसी लगी हमारी वीडियो। अगर पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें और घंटा दबाना ना भूलें। जय हिंद।